सर एंड प्रणाम टू ऑल ऑफ यू अगेन आई एम कमिंग बैक टू माय चैनल असित गवर्नमेंटल गुरु लेट्स कम्पीट टुडे आई विल डिस्कस विनर एमसीक्यू 5 सीसीएस लीव रूल्स 1972 इन दिस पार्ट आई विल डिस्कस मैटरनिटी लीव एंड पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन इन दिस पार्ट अगेन आई विल डिस्कस 10 एमसीक्यूज वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज एंड ऑलरेडी you can get the latest question pattern. So my friends, please subscribe my channel, share my channel and like my channel so that you can get notification. But do not forget to share my channel because your friends and your relatives also, they will get benefit. I do not want to waste more time. So winner MCQ 5, CCS leave rules 1972. Three type of leaves today I will discuss, very important one, maternity leave, paternity leave and paternity leave for child adoption. Okay, you see, first question number one, maternity leave is not eligible. Four options given: for married female employees, for unmarried female employees, in the case of miscarriage, in case of more than two surviving children. You know that married female, unmarried female can get maternity leave, no problem. Related to the miscarriage, you know, in total service 45 days. In case of miscarriage or abortion case induced, not threatened, right? So total service career 45 days for miscarriage. It means for induced abortion, but not threatened abortion, but total 45 days during the service career. But fourth one, it is not eligible in case of more than two surviving children. Actually, it is less than two surviving children. Okay? Clear? So, not eligible pucha hai. So, option D is the correct answer. Okay, the female who possess less than two surviving children, she is eligible for maternity leave. I will discuss everything about the maternity leave subsequent time, right? So option D is the correct answer. Question number two, maternity leave is not eligible in case of miscarriage ke bare mein bataya, miscarriage induced abortion, in total service career 45 days. Clear? In total service career 45 days, both married female or unmarried female. Induced abortion threatened नहीं है. Maternity leave, ये जो maternity leave में क्या है, जो मैं अभी बताया, miscarriage, induced abortion, इस केस में total service career में 45 days मिलेगा. ठीक है? Threatened abortion केस में नहीं मिलेगा. Unmarried female employees also eligible, both married and unmarried female employees. So maternity leave is not eligible in case of threatened abortion. So it is correct one. Option C is the correct answer. Right? Question number 3. Which of the below statements is or are incorrect one? Incorrect statement you can detect. You see, four statements given. Admissible only to employees. ये related to the, आपको याद रखना है, related to the maternity leave. यहां पर मैं options नहीं दिया, मगर related to the maternity leave. Right? Related to the maternity leave. ठीक है? कोई ऐसे options में नहीं दिया. तो ये बेसिकली मैटरनिटी लीव रिलेटेड है. एडमिशन ओनली टू एम्प्लॉइज विथ टू सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ये इनकरेक्ट है. जो मैटरनिटी लीव मिलता है वो लेस देन टू सर्वाइविंग चिल्ड्रन. एडमिसिबल ओनली टू एम्प्लॉइज विथ लेस देन टू सर्वाइविंग चिल्ड्रन. फर्स्ट रॉन्ग हो गया. एडमिसिबल इरेस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ सर्वाइविंग चिल्ड्रन इन केस ऑफ मिसकैरेज और अबॉर्शन. मिसकैरेज अबॉर्शन में टोटल सर्विस कैरियर में 45 डेज,
टोटल सर्विस कैरियर, टोटल सर्विस कैरियर में 45 डेज मिलेगा, और इसमें इरेस्पेक्टिव ऑफ द सर्वाइविंग चिल्ड्रन, यहां पर कोई ऐसा कुछ ऑप्शंस नहीं है, नंबर ऑफ चिल्ड्रन के ऊपर कोई ऐसा लिमिट नहीं है, ठीक है। मगर मिसकैरेज और अबॉर्शन, इंड्यूस्ड अबॉर्शन नॉट थ्रेटेंड अबॉर्शन, टोटल सर्विस कैरियर में 45 डेज मिलेगा, ठीक है, ये करेक्ट है। एडमिसिबल फॉर इंड्यूस्ड अबॉर्शन, ये करेक्ट है, मैटरनिटी लीव। लास्ट वन, मे बी टेकन विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट अप टू 3 ईयर्स इन कंटिन्यूएशन, ये गलत है, अप टू 3 ईयर्स नहीं, अप टू 2 ईयर्स इन कंटिन्यूएशन। ऐसे तो मैटरनिटी लीव 180 डेज मिलेगा, वो कंबाइन हो सकता है, वो कंटिन्यू हो सकता है, लीव ड्यू जो भी लीव लीव है आपका अकाउंट में, कम्यूटेड लीव मिलेगा 60 डेज तक, और लीव नॉट ड्यू, जो लीव ड्यू है आपको याद रखना है लास्ट वन, जो लीव ड्यू है प्लस कम्यूटेड लीव 60 डेज, इसमें कोई मेडिकल सर्टिफिकेट का जरूरत नहीं है। जो कम्यूटेड लीव, जो 2 HPL को एक कम्यूटेड लीव किया जाएगा, ओके, कम्यूटेड लीव 60 डेज, यहां पर कोई मेडिकल सर्टिफिकेट जरूरत नहीं है, प्लस लीव नॉट ड्यू LND, जो आगे में जो HPL मिलेगा उसमें ही एडजस्ट होगा। तो ये कंबाइन होकर ऐसे वो जो मैटरनिटी लीव है वो कंटिन्यू होकर अप टू मैक्सिमम 2 ईयर्स तक जाएगा, राइट। तो इसमें फर्स्ट स्टेटमेंट एंड फोर्थ स्टेटमेंट बोथ आर इनकरेक्ट वन, फर्स्ट एंड फोर्थ, ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 4, मैटरनिटी लीव इज ग्रांटेड फॉर मिसकैरेज और अबॉर्शन फॉर ए टोटल ऑफ, ये बहुत इजी है, 45 डेज, ओके, ड्यूरिंग सर्विस कैरियर, 45 डेज मिलेगा ड्यूरिंग, ओके, सर्विस कैरियर। और यहां पर एक ऑप्शन है कि कोई इरेस्पेक्टिव ऑफ द चिल्ड्रन, कि यहां पर इरेस्पेक्टिव ऑफ द सर्वाइविंग ऑफ चिल्ड्रन, यहां पर कोई चिल्ड्रन का कोई लिमिट नहीं है, आपको याद रखना है मिसकैरेज और इंड्यूस्ड अबॉर्शन, थ्रेटेंड अबॉर्शन में नहीं मिलेगा, टोटल सर्विस कैरियर में 45 डेज मिलेगा, और इरेस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ सर्वाइविंग चिल्ड्रन, यहां पर कोई चिल्ड्रन का लिमिट नहीं है। मगर जब मैटरनिटी लीव का बात आता है वहां पर लिमिट है, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ओके, द फीमेल एम्प्लॉइज, ओके, जो एलिजिबिलिटी आता है फीमेल एम्प्लॉइज, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, राइट। आगे मैं डिस्कस करूंगा, तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 5, व्हेन ए गवर्नमेंट सर्वेंट अप्लाइज फॉर ए स्पेसिफिक काइंड ऑफ लीव, स्पेसिफिक काइंड ऑफ लीव, द लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी डज नॉट हैव द पावर टू सैंक्शन, सैंक्शन पावर है, सैंक्शन पावर है, रिफ्यूज कर सकता है, कभी कभी लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी, सपोज इन इन सम केसेस, इन इमरजेंसी केस एक्चुअली द लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी रिफ्यूज टू परमिट द लीव, रिवोक कर सकता है, सपोज एनी टाइप ऑफ नेचुरल कलामिटी, एंड एट दैट टाइम एक्चुअली पब्लिक नीड द हेल्प ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट्स, इन दैट केस एक्चुअली द लीव अथॉरिटी हैज सैंक्शंड, बट अगेन इमीडिएटली रिवोक द लीव बिकॉज द पब्लिक एक्चुअली दे नीड द हेल्प ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट इन नेचुरल कलामिटीज लाइक साइक्लोन की फ्लॉड, राइट। मगर ऑल्टर नहीं कर सकता, ये वही दिया है, द लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी डज नॉट हैव द पावर टू ऑल्टर, ये ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। जैसे आप सीएल के लिए अप्लाई किया है वो उसको ईएल नहीं कर सकता, कि आप ईएल के लिए अप्लाई किया है वो उसको एचपीएल नहीं कर सकता। हाँ, यहां पर है, जब आपका आप लीव में चले गए और आपका लीव एक्सपायरी होने के बाद आप ज्वाइन कर लिए, जिस डेट में आप ज्वाइन कर रहे हो उसके 30 डेज के अंदर आप एप्लीकेशन दे सकते हो लीव अथॉरिटी को, वो लीव को चेंज करने के लिए। सपोज आप सीएल लिया है, ठीक है, तो आप 5 दिन सीएल लिया था और आप आके ज्वाइन कर लिया, जिस डेट में ज्वाइन कर रहे हो 30 डेज के अंदर आप बोलोगे नहीं इसको ईएल में कन्वर्सन कर दिया जाए, तो आप एप्लीकेशन आपको देना पड़ेगा। मगर ठीक है, तो इसके ऊपर मैं क्वेश्चन बनाया, मैं बता चुका हूं आपको, मगर लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी के पास पावर नहीं है कि आप एक लीव अप्लाई किया है वो उसको कन्वर्ट कर दे। जब आप लीव एक्सपायरी हो गया, आप जब ज्वाइन कर रहे हो,
इसी से 30 डेज के अंदर आप चाह रहे हो तो आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे ईएल टू एचपीएल की, सपोज ईएल टू एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव आप कर सकते हो, कि सीएल टू ईएल कर सकते हो, ठीक है। चलो, अल्टर नहीं कर सकता, लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी के पास पावर नहीं कि वो आप एक लीव अप्लाई किया है वो उसको अदर लीव को कन्वर्ट कर देगा, ऐसा पावर नहीं है। तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। अभी हम देखेंगे मैटरनिटी लीव के ऊपर। फर्स्ट आपको याद रखना है रूल 43 है मैटरनिटी लीव, सीसीएस लीव रूल्स 1972, रूल 43 रिलेटेड टू मैटरनिटी लीव। फर्स्ट देखिए रूल 43(1) क्या बोल रहा है। रूल 43(1) में वही है कि फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट इंक्लूडिंग एन अप्रेंटाइज, जो अप्रेंटाइज जो ट्रेनिंग में है वो भी इंक्लूड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट, क्लियर, इंक्लूडिंग एन अप्रेंटाइज विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन मे बी ग्रांटेड मैटरनिटी लीव बाय एन अथॉरिटी कॉम्पिटेंट टू ग्रांट लीव फॉर ए कंटिन्यूअस पीरियड। कितना दिन रहेगा? 180 डेज रहेगा, नॉट एक्सीडिंग 180 डेज। डीओपीटी का ये भी दे दिया किस डेट में ये ऑलरेडी डिक्लेयर हुआ था, ठीक है। तो यहां पर याद रखना है फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट अप्रेंटाइज भी इंक्लूड है जो ट्रेनिंग ले रहे हैं, विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन एंड फॉर कंटिन्यू पीरियड फीमेल एम्प्लॉइज कैन टेक 180 डेज मैटरनिटी लीव, नॉट मोर देन दैट, ठीक है। तो यहां पर दो चीज, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन और कंटिन्यूड में कितना दिन मिलेगा ना, 180 डेज मिलेगा, ठीक है। चलो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रूल भी याद रखना है, रूल 43(1). रूल 43(2) में क्या है, जब आप मैटरनिटी लीव लेते हो आपका जो बेसिक पे है उसके हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा। सपोज आप आज से आपका लीव स्टार्ट हुआ, आज आपका लीव स्टार्ट हुआ तो आज आपका जब लीव स्टार्ट हो रहा है उस समय आपका बेसिक पे क्या है तो उसके हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा। तो वही दिया है, टू द पे ड्रॉन इमीडिएटली बिफोर प्रोसीडिंग ऑन लीव। लीव जब जा रहे हो, लीव जाने से पहले जो आपका बेसिक पे है उसके हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रूल 43(2). देन आ जाएगा सीसीएस लीव रूल 43(3) आ जाएगा, रूल 43 सबसेक्शन 3। ये आ गया मिसकैरेज के ऊपर। मिसकैरेज केस में आपको याद रखना है कि मिसकैरेज और इंड्यूस्ड अबॉर्शन बोथ मैरिड फीमेल एंड अन मैरिड फीमेल, ये कंफ्यूजन है, मैरिड फीमेल अन मैरिड फीमेल, मिसकैरेज और इंड्यूस्ड अबॉर्शन, बट थ्रेटेंड अबॉर्शन नहीं है। इस केस में टोटल सर्विस कैरियर में आपको 45 डेज मिलेगा इरेस्पेक्टिव ऑफ द सर्वाइविंग। यहां पर कोई चिल्ड्रन का लिमिट नहीं है, नो लिमिट ऑफ चिल्ड्रन, यहां पर याद रखना है, नो लिमिट ऑफ चिल्ड्रन, समझ में आ गया, यहां पर कोई चिल्ड्रन का लिमिट नहीं है, ओके। मिसकैरेज इंड्यूस्ड अबॉर्शन केस में आपको 45 डेज मैटरनिटी लीव सैंक्शन होगा, और यहां पर आपको याद रखना है कि वो चाहे मैरिड फीमेल और अनमैरिड फीमेल, क्लियर। तो वही दे दिया, मैटरनिटी लीव नॉट एक्सीडिंग 45 डेज मे ऑल्सो बी ग्रांटेड टू ए फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट इरेस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ सर्वाइविंग चिल्ड्रन ड्यूरिंग द एंटायर सर्विस ऑफ दैट फीमेल गवर्नमेंट, क्लियर, ऑफ दैट फीमेल गवर्नमेंट इन केस ऑफ मिसकैरेज इंक्लूडिंग अबॉर्शन ऑन प्रोडक्शन ऑफ मेडिकल सर्टिफिकेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको यहां पर मेडिकल सर्टिफिकेट देना है जो रूल 19 में है। सो दो तीन चीज आपको याद रखना है, टोटल सर्विस कैरियर में 45 डेज आपको मिलेगा मैटरनिटी लीव इन केस ऑफ मिसकैरेज, और वो इंड्यूस्ड अबॉर्शन है, थ्रेटेंड अबॉर्शन के लिए नहीं मिलेगा, और यहां पर कोई चिल्ड्रन का लिमिट नहीं है, मैरिड फीमेल एंड अनमैरिड फीमेल इनको मिलेगा, ठीक है, मगर मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा जो रूल 19 सीसीएस लीव रूल्स 1972 में है, रूल 19 में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज को आपको थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। चलो, ये
रूल 43 सब सेक्शन 3 में मिसकैरेज रिलेटेड है। चलो नेक्स्ट वन, सीसीएस लीव रूल 43 सब सेक्शन 4 बिट ए। मैटरनिटी लीव मे बी कंबाइंड विथ लीव ऑफ एनी अदर काइंड। मैटरनिटी लीव सपोज कंबाइन हो सकता है ईएल के साथ कंबाइन होगा, कम्यूटेड लीव के साथ कंबाइन होगा, ये कम्यूटेड लीव है, कम्यूटेड लीव के साथ कंबाइन होगा कि लीव नॉट ड्यू के साथ कंबाइन होगा, ठीक है, कंबाइन हो सकता है। मगर आप याद रखना है कि कोई भी लीव सीएल के साथ कैजुअल लीव के साथ कंबाइन नहीं होगा, कोई भी लीव कैजुअल लीव के साथ कंबाइन नहीं होगा। और यहां पर जो है आपको ये स्टेटमेंट को याद रखना है, मैटरनिटी लीव कैन बी कंबाइन विथ ईएल, कम्यूटेड लीव, लीव नॉट ड्यू, सबके साथ कंबाइन हो सकता है, हाफ पे लीव सबके साथ कंबाइन हो सकता है, ठीक है। फिर हम आएंगे 43 सबसेक्शन 4 बीट बी में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप मैटरनिटी लीव तो आपको मिलता है 180 डेज, इसमें प्लस आप ले सकते हो 60 डेज जो लीव ड्यू है, यहां पर लिख देता हूं जो लीव आपका खाते में है, लीव ड्यू है उसके साथ कंबाइन कर सकते हो। कम्यूटेड लीव आप 60 डेज तक ले सकते हो विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, विदाउट एमसी, विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, इसके साथ आप कंबाइन कर सकते हो लीव नॉट ड्यू। ऐसे ये मैक्सिमम अप टू 2 ईयर्स तक कंटिन्यू होगा, अप टू 2 ईयर्स तक कंटिन्यू होगा। ऐसे तो मैटरनिटी लीव 180 डेज हुआ, आप कंबाइन कर लो जो लीव ड्यू है आपका अकाउंट में है, प्लस कम्यूटेड लीव आप 60 डेज तक ले सकते हो, क्योंकि आप जानते हो 2 HPL को आप एक कम्यूटेड लीव करते हो, इसमें मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ता है, मगर यहां पर मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा। और लीव नॉट ड्यू, लीव नॉट ड्यू जानते हो जो आगे में जो HPL क्रेडिट होगा उससे वो एडजस्ट होगा। ऐसे ये अप टू मैक्सिमम ऑफ 2 ईयर्स, राइट। तो अभी देख लीजिए, नॉट विथस्टैंडिंग द रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ मेडिकल सर्टिफिकेट कॉन्टेंट इन रूल 30, ये जो रूल 30 है, ठीक है, ये बेसिकली रूल जो 30 है, आप याद होगा मैं बताया था जो रूल 29 है वो HPL है, रूल 30 है कम्यूटेड लीव है, और 31 जो है वो लीव नॉट ड्यू है। रूल 30 कम्यूटेड लीव, रूल 31 लीव नॉट ड्यू। तो यहां पर जो मैटरनिटी लीव है वो कंबाइन होगा, जो लीव ड्यू है आपका खाते में है, प्लस कम्यूटेड लीव आप 60 डेज ले सकते हो, नॉट एक्सीडिंग 60 डेज, और लीव नॉट ड्यू, ठीक है, और लीव नॉट ड्यू। आप देख लीजिए अप टू ए मैक्सिमम ऑफ 2 ईयर्स आप अप्लाई करोगे और वो ग्रांट होगा इन कंटिन्यूएशन ऑफ मैटरनिटी लीव, ये मैटरनिटी लीव के साथ कंबाइन होगा। तो यहां पर याद रख लिए, मैटरनिटी लीव के साथ ये तो 108 डेज हो गया मिलता है, प्लस आपका ड्यू है जो लीव आपका अकाउंट में है, प्लस कम्यूटेड लीव हो जाएगा मैक्सिमम 60 डेज विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, ठीक है, प्लस लीव नॉट ड्यू, ऐसे अप टू कितना तक रहेगा, अप टू मैक्सिमम 2 ईयर्स, अप टू मैक्सिमम 2 ईयर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। चलो सीसीएस लीव रूल 43 सबसेक्शन 5 ये लास्ट है। आपको जो मैटरनिटी लीव 180 डेज मिलेगा ना, वो आपका लीव अकाउंट से डेबिट नहीं होगा, जो लीव जो आपका ड्यू है उससे डेबिट नहीं होगा, तो मैटरनिटी लीव शैल नॉट बी डेबिटेड अगेंस्ट द लीव अकाउंट। आपका लीव अकाउंट मेंटेन होता है ना, राइट, लीव अकाउंट को जैसे आप नॉन गेजेटेड ऑफिसर हो आपका ऑफिस मेंटेन करेगा, और जो गेजेटेड ऑफिसर है वो पे एंड अकाउंट्स ऑफिस मेंटेन करेगा, ठीक है। तो मैटरनिटी लीव शैल नॉट बी डेबिटेड अगेंस्ट द लीव अकाउंट, तो ये रूल्स हो गया। तो जो रूल 43 है मैटरनिटी लीव है, सबसेक्शन 5 है, ये रूल को याद रखना है। नेक्स्ट और कुछ इंपॉर्टेंट है, अवेलमेंट प्रायर टू द, तो आपको जो 180 डेज मैटरनिटी लीव मिलेगा, सो जस्ट बिफोर इट मींस बॉर्न ऑफ चाइल्ड, राइट, ऐसे एडजस्ट होगा, प्रायर टू द डेट ऑफ डिलीवरी और आफ्टर, ऐसे 180 डेज बिफोर डिलीवरी और आफ्टर, और ये परमानेंट और टेम्पररी दो सबको, परमानेंट और टेम्पररी एम्प्लॉइज, फीमेल एम्प्लॉइज को मिलेगा। मेडिकल सर्टिफिकेट आपको मैं बताया अभी कि मैटरनिटी लीव तो ले लिए, आप उसके साथ कंबाइन कर सकते हो, कंबाइन क्या है, आप कम्यूटेड लीव कंबाइन कर सकते हो 60 डेज बट विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट,
विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, कि आप जैसे लीव नॉट ड्यू है एलएनडी मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा आपको लीव नॉट ड्यू में, क्योंकि अभी आप ले रहे हो वो एडजस्ट कैसे होगा, आगे में जो एचपीएल क्रेडिट होगा उससे ही एडजस्ट होगा, क्योंकि आपका लीव अकाउंट में अभी लीव नहीं है तो आप एलएनडी लोगे तो आगे में जो एचपीएल क्रेडिट होगा उससे एडजस्ट होगा, उसमें भी मेडिकल सर्टिफिकेट चाहिए। तो एक कम्यूटेड लीव 60 डेज, इसमें मेडिकल सर्टिफिकेट चाहिए, यहां पर मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देना नहीं पड़ेगा। एलएनडी में भी विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, ऐसे ये आप कंबाइन कर सकते हो अप टू मैक्सिमम 2 ईयर्स। तो यहां पर और एक मजा बात है, मेडिकल सर्टिफिकेट कहां पर देना पड़ेगा, मिसकैरेज अबॉर्शन केस में, ओके, प्रोडक्शन ऑफ एमसी, राइट। तो आप मिसकैरेज अबॉर्शन केस में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, ओके। और यहां पर इंड्यूस्ड अबॉर्शन के लिए मैटरनिटी लीव सैंक्शन होगा बट नॉट फॉर थ्रेटन्ड अबॉर्शन। और ये जो कंबाइन होगा जो कम्यूटेड लीव की लीव नॉट ड्यू, इसमें मेडिकल सर्टिफिकेट जरूरत होता है, क्योंकि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, इसमें आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा और मैटरनिटी लीव के साथ आप कंबाइन कर सकते हो, कम्यूटेड लीव मैक्सिमम 60 डेज ले सकते हो और लीव नॉट ड्यू ले सकते हो, राइट। मगर उसमें कोई मेडिकल सर्टिफिकेट का जरूरत नहीं है, ओनली यहां पर मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा इन केस ऑफ मिसकैरेज एंड अबॉर्शन, ठीक है। चलो अभी फिर क्वेश्चन नंबर 6 को आएंगे, क्योंकि इसके बाद हम डिस्कस करेंगे पैटर्निटी लीव। पैटर्निटी लीव कैन बी अवेल्ड, कब अवेल करेंगे आपको याद रखना है पैटर्निटी लीव के ऊपर, जब डिलीवरी होता है, जब चाइल्ड का बर्न होता है, तो जिस डेट में, ठीक है, डिलीवरी हो गया उसी डेट से आप 6 मंथ्स के अंदर 15 डेज ले सकते हो, यही है। जिस डेट में डिलीवरी हुआ उससे 6 मंथ्स के अंदर आप 15 डेज पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा। और है बिफोर डिलीवरी, इट मींस व्हेन योर वाइफ इज इन कन्फाइनमेंट, इस केस में भी आप 15 डेज ले सकते हो। और बेसिकली पैटर्निटी लीव रिफ्यूज नहीं किया जाएगा, तो आपको याद रखना है पैटर्निटी लीव 15 डेज मिलता है। और कब मिलेगा, बिफोर डिलीवरी मिलेगा व्हेन द वाइफ इज इन कन्फाइनमेंट, और आफ्टर डिलीवरी जो है जिस डेट में डिलीवरी होगा उसका 6 मंथ्स के अंदर आप लोगे, अदरवाइज वो पैटर्निटी लीव लैप्स हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गए। तो वही अप टू 15 डेज बिफोर और अप टू 6 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ डिलीवरी ऑफ द चाइल्ड, ठीक है, इसको आगे भी डिस्कस करेंगे। तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 7, यहां पर करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, ए मेल गवर्नमेंट सर्वेंट इंक्लूडिंग एन अप्रेंटाइस विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन विथ, अगेन आ गया यहां पर, ए मेल गवर्नमेंट सर्वेंट इंक्लूडिंग एन अप्रेंटाइस विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन मे बी ग्रांटेड पैटर्निटी लीव फॉर ए कंटिन्यूअस पीरियड ऑफ 15 डेज, ओके, ड्यूरिंग द कन्फाइनमेंट ऑफ हिज वाइफ फॉर बर्थ, दैट इज टू से अप टू 15 डेज बिफोर और अप टू 6 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ डिलीवरी ऑफ द चाइल्ड, ये करेक्ट है। और यहां पर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मेल गवर्नमेंट सर्वेंट है डेफिनेटली ही मस्ट बी द फादर ऑफ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ये एक ऑप्शन है, ठीक है। और कब मिलेगा, बिफोर डिलीवरी और आफ्टर डिलीवरी, बिफोर डिलीवरी व्हेन द वाइफ इज इन कन्फाइनमेंट 15 डेज आप ले सकते हो, और जिस डेट में डिलीवरी हुआ उसका 6 मंथ्स के अंदर आप ले सकते हो, ठीक है, ये फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। द पैटर्निटी लीव मे बी कंबाइंड विथ लीव ऑफ एनी अदर काइंड, ये भी करेक्ट है, आप पैटर्निटी लीव को कंबाइन कर सकते हो ईएल के साथ, एचपीएल के साथ, ईओएल एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव के साथ, कम्यूटेड लीव के साथ, आप कोई भी लीव के साथ कंबाइन कर सकते हो, और सीएल तो किसके साथ, कैजुअल लीव तो किसके साथ कंबाइन नहीं होगा, उसको छोड़ दो। तो पैटर्निटी लीव मे बी कंबाइंड विथ लीव ऑफ एनी अदर काइंड, ये भी करेक्ट है। पैटर्निटी लीव शैल नॉट बी डेबिटेड अगेंस्ट द लीव अकाउंट, ये भी ठीक है, मतलब जो पैटर्निटी लीव आप 15 डेज ले रहे हो ना, वो आपका लीव अकाउंट से डेबिट नहीं होगा, ठीक है। इफ पैटर्निटी लीव इज नॉट अवेल्ड अप विद इन द पीरियड स्पेसिफाइड सच लीव शैल बी ट्रीटेड एज लैप्स्ड, ये भी करेक्ट है। जिस डेट में डिलीवरी हुआ आपको 6 मंथ्स के अंदर पैटर्निटी लीव 15 डेज लेना है, आप नहीं लोगे तो ये जो पैटर्निटी लीव है वो लैप्स हो जाएगा। तो ये चारों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। आगे में पूरा डिस्कस करेंगे पैटर्निटी लीव के ऊपर, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 8, अगेन
विच ऑफ द अबोव स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट, करेक्ट स्टेटमेंट्स अपडेटेड करेंगे। द अथॉरिटी कॉम्पिटेंट टू ग्रांट लीव मे इन इट्स डिस्क्रिप्शन वेव द प्रोडक्शन ऑफ ए मेडिकल सर्टिफिकेट इन केस ऑफ एन एप्लीकेशन फॉर लीव, इन केस ऑफ एन एप्लीकेशन फॉर लीव फॉर ए पीरियड नॉट एक्सीडिंग 3 days एट ए टाइम। सपोज क्या है, आप एप्लीकेशन दे रहे हो वो नॉट एक्सीडिंग 3 days, ठीक है। वहां पर जो लीव अथॉरिटी है वो जो मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा वो उसको वेव कर सकता है, आपको नहीं देना पड़ेगा। मगर जो लिमिट है एक, ये इसके ऊपर एक क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नॉट एक्सीडिंग 3 days, ओके। जो आप लीव ले रहे हो 3 days से ज्यादा नहीं, और उसमें आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा, उसको लीव अथॉरिटी के पास पावर है वो उसको वेव कर सकता है, आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा और 3 दिन तक आप लीव ले सकते हो, ठीक है। मगर इसको हम सच लीव शैल नॉट हैव बी ट्रीटेड एज लीव ऑन मेडिकल सर्टिफिकेट। इसको जो हम लेते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट देकर जो लीव लेते हैं ये इसमें काउंट नहीं होगा, ओके। सच लीव शैल नॉट हैव बी ट्रीटेड एज लीव ऑन मेडिकल सर्टिफिकेट, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकेंड भी करेक्ट है, इसको हम ये ट्रीट नहीं करेंगे लीव ऑन मेडिकल सर्टिफिकेट। जो लीव मेडिकल सर्टिफिकेट देकर मिलता है यहां पर उसको ट्रीट नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहां पर आप 3 days तक आप लीव ले रहे हो तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा, इसका लीव अथॉरिटी के पास पावर है, द लीव अथॉरिटी हैज पावर टू वेव द मेडिकल सर्टिफिकेट। सो ये जो है लीव ऑन मेडिकल सर्टिफिकेट, इसमें जो जो मेडिकल सर्टिफिकेट में जो लीव मिलता है इसमें ये ट्रीट नहीं होगा इस तरीके का लीव। और इस तरीके का लीव कहां से डेबिट होगा, ना दिस लीव शैल बी डेबिटेड अगेंस्ट लीव अदर देन लीव ऑन मेडिकल ग्राउंड्स। एक मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर लीव मिलता है और मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर लीव मिलेगा मीन्स आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। तो यहां पर तो आप 3 दिन तक नॉट एक्सीडिंग 3 days तो आपको तो मेडिकल सर्टिफिकेट देना नहीं पड़ेगा और ये लीव ऑन मेडिकल ग्राउंड ये ट्रीट नहीं किया जाएगा। तो इसमें जो आपका जो लीव ड्यू है अदर टाइप ऑफ लीव से लिया जाएगा, मगर ये लीव ऑन मेडिकल ग्राउंड्स में इंक्लूड नहीं होगा। ये तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर आपको याद रखना है कि लीव अथॉरिटी के पास पावर है, आप 3 days तक लीव ले सकते हो विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 9, अगेन इनकरेक्ट स्टेटमेंट हम देखेंगे। ए मेल गवर्नमेंट सर्वेंट इंक्लूडिंग एन अप्रेंटाइस विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन ऑन एक्सेप्टिंग ए चाइल्ड इन प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर, ये जो ये पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, ऑन एक्सेप्टिंग ए चाइल्ड इन प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर। अच्छा, आप अभी जो रूल है आप अभी बेसिकली जो वैलिड अडॉप्शन नहीं किया चाइल्ड को, लेस देन वन ईयर चाइल्ड को आप अडॉप्ट कर सकते हो, मगर रूल है कि मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन आप एक लेस देन 1 ईयर चाइल्ड को अडॉप्ट कर सकते हो, मगर अभी वैलिड अडॉप्शन नहीं किया, प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर, जस्ट आप केयर कर रहे हो, तो उस केस में आपको पैटर्निटी लीव मिलेगा 15 days, पैटर्निटी लीव मिलेगा भाई जिस डेट में आप प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर स्टार्ट हो रहा है, जस्ट आपका उसको केयर कर रहे हो मगर वैलिड अडॉप्शन नहीं है, जस्ट अभी अमेंडमेंट हुआ है, तो आपको यार प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर फुली आप उसको लीगली अडॉप्ट नहीं किया है मगर उसका केयर कर रहे हो, तो जिस डेट में आप फॉस्टर केयर कर रहे हो उसी डेट से 6 months के अंदर आप 15 days पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा, ठीक है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो यहां पर आपको याद रखना है अगेन जो पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन केस में बेसिकली क्या होता है ना, अगेन द मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन और एक लेस देन 1 ईयर चाइल्ड को अडॉप्ट करेगा और प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर, आपको वैलिड अडॉप्शन नहीं किया, जस्ट उसका देखभाल आप कर रहे हो, जिस डेट में आपको आप उसको फॉस्टर केयर कर रहे हो उसी डेट से आप 6 months के अंदर 15 days का पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकेंड दिया है ए मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन ऑन एक्सेप्टिंग ए चाइल्ड ऑन वैलिड अडॉप्शन, या तो वैलिड अडॉप्शन हो गया, यदि वैलिड अडॉप्शन भी करो डायरेक्टली आप वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो
अगेन लेस देन 1 ईयर चाइल्ड, और कंडीशन क्या है, जो मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, और जो चाइल्ड को अडॉप्ट कर रहे हो लेस देन 1 ईयर, और डायरेक्टली आप वैलिड अडॉप्ट किया, तो जिस डेट में आप वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो उसका 6 मंथ्स के अंदर आप 15 डेज का पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, दोनों स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है। तो यहां पर इनकरेक्ट पूछा है, तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10, व्हिच सीसीएस लीव रूल्स 1962 एक्सप्लेन पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन। आप देखिए, जो मैटर्निटी लीव है वो रूल 43 है, सीसीएस लीव रूल्स 19 रूल 43 है, पैटर्निटी लीव जो है वो रूल 43A है, अभी हम डिस्कस करेंगे। और ये जो पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन ये जो है वो 43AA है, रूल 43AA में पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन है। वो भाई क्वेश्चन पूछा है व्हिच सीसीएस लीव रूल्स 1972 एक्सप्लेन, तो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। ठीक है, अभी हम पैटर्निटी लीव को देखेंगे, रूल 43A। फर्स्ट आपको याद रखना है सीसीएस लीव रूल्स 1972 रूल 43A इट इज रिलेटेड टू द पैटर्निटी लीव, राइट। फर्स्ट हम सबसेक्शन 1 देखेंगे, 1 में वही है, आप देखिए मेल गवर्नमेंट सर्वेंट लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, लेस देन 2, इसको याद रखना है, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ठीक है, राइट, मे बी ग्रांटेड पैटर्निटी लीव फॉर ए कॉन्टिन्यूस पीरियड ऑफ 15 डेज। आपको पैटर्निटी लीव 15 डेज मिलेगा, कब मिलेगा ना, बिफोर डिलीवरी ऑफ द चाइल्ड, बिफोर मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिकॉज वेन द वाइफ इज इन कन्फाइनमेंट सो एट दैट टाइम ऑल्सो मेल गवर्नमेंट सर्वेंट कैन टेक 15 डेज पैटर्निटी लीव। और जब चाइल्ड का डिलीवरी होगा, ओके, व्हेन द इट मींस चाइल्ड डिलीवरी इज टेकिंग प्लेस, वहां से आप 6 मंथ्स के अंदर 15 डेज का पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा। आप उसमें नहीं लोगे तो वो लैप्स हो जाएगा, और बहुत इंपॉर्टेंट है लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, फर्स्ट वन लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, 15 दिन पैटर्निटी लीव, नेक्स्ट वन बिफोर डिलीवरी व्हेन द वाइफ इज इन कन्फाइनमेंट, और जिस डेट में चाइल्ड का डिलीवरी हो रहा है उससे आप काउंट कर लो 6 मंथ्स के अंदर आप 15 डेज कंटिन्यूअस आप पैटर्निटी लीव ले सकते हो। ठीक है, तो ये रूल 43A सबसेक्शन 1। 2 को चलेंगे, अच्छा ये जो आप 15 डेज ले रहे हो, आप याद रखो जिस इट मींस जस्ट बिफोर द लीव, आपका जो बेसिक पे है, जस्ट बिफोर द लीव आपका जो बेसिक पे है उसी बेसिक पे के हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा। ये दिया है, शैल बी पेड लीव सैलरी इक्वल टू द पे ड्रॉन इमीडिएटली बिफोर प्रोसीडिंग ऑन लीव, ये रूल 43A सबसेक्शन 2 है। ओके, जब आप लीव में जा रहे हो, लीव जस्ट लीव माने जस्ट इमीडिएटली बिफोर लीव, इट मींस आपका जो भी बेसिक पे था उसके हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा। अगेन सबसेक्शन 3 को आ जाएंगे, रूल 43A सबसेक्शन 3, द पैटर्निटी लीव कैन बी कंबाइंड विथ एनी काइंड ऑफ लीव। ये जो पैटर्निटी लीव है वो कंबाइन पैटर्निटी लीव ये कंबाइन हो सकता है। ओके, कंबाइन हो ईएल के साथ आपका ईएलडी है, कंबाइन हो सकता है, एचपीएल के साथ कंबाइन हो सकता है, कम्यूटेड लीव के साथ कंबाइन हो सकता है, ईओएल के साथ कंबाइन हो सकता है, लीव नॉट ड्यू के साथ कंबाइन हो सकता है। ठीक है, राइट, तो ये हो गया 43A सबसेक्शन 3। सबसेक्शन 4 क्या बोल रहा है, हाँ, जो पैटर्निटी लीव आप ले रहे हो आपका अकाउंट से डेबिट नहीं हो, जो लीव अकाउंट है उससे डेबिट नहीं होगा, द पैटर्निटी लीव शैल नॉट बी डेबिटेड अगेंस्ट द लीव अकाउंट। ठीक है, बहुत क्लियर है। लास्ट है जो फिफ्थ, ओके, फिफ्थ है जो रूल 43A सबसेक्शन 5 क्या है, यदि आप जो कंडीशन है, जैसे जिस डेट में चाइल्ड का डिलीवरी हुआ उसका 6 मंथ्स के अंदर आप 15 डेज का पैटर्निटी लीव लेना है, यदि आप नहीं ले रहे हो वो लैप्स हो जाएगा, वही दिया है, इफ पैटर्निटी लीव इज नॉट अवेल्ड विद इन द पीरियड स्पेसिफाइड, विद इन द पीरियड स्पेसिफाइड मीन्स वही है, बिफोर डिलीवरी ले सकते हो
15 डेज व्हेन द वाइफ इज इन कंफाइनमेंट, जिस डेट में डिलीवरी हो रहा है उसका 6 मंथ्स के अंदर ले सकते हो, नहीं लोगे बहुत लैप्स हो जाएगा। तो ये 5 सबसेक्शन था, सबसेक्शन को याद कीजिए, इस रूल के ऊपर भी आ रहा है क्वेश्चन। और बेसिकली जो नोट में है, पैटर्निटी लीव को रिफ्यूज नहीं किया जाएगा, द लीव अथॉरिटी लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी कैन नॉट रिफ्यूज द पैटर्निटी लीव, देना ही पड़ेगा उसको, ठीक है। चलो नेक्स्ट वन, अभी बताया था जो रूल 43AA है वो पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, आप एक चाइल्ड को अडॉप्ट कर रहे हो तो उस केस में भी मेल फीमेल गवर्नमेंट सर्वेंट को, इसे फीमेल को तो मिलेगा, फीमेल का जो आएगा बेसिकली मैटरनिटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन नेक्स्ट क्लास में होगा, जो विनर एमसीक्यू 6 आएगा उसमें आप देख लोगे। अभी हम डिस्कस करेंगे पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, आप एक चाइल्ड को अडॉप्ट किया तो इस केस में भी पैटर्निटी लीव मिलेगा। और ये रूल को याद रखना है, रूल 43AA, इसमें क्या कंडीशन है सबसेक्शन 1 में, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगेन मेल गवर्नमेंट सर्वेंट विथ लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, ओके, और प्री अडॉप्शन, आप अभी वैलिड अडॉप्शन नहीं किया, जस्ट उसको फॉस्टर केयर, जस्ट उसको उसको देखभाल कर रहे हो, अभी अडॉप्ट लीगली आप अडॉप्ट नहीं किया, तो जिस डेट में आप उसको फॉस्टर केयर कर रहे हो वो दोनों ही प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर और वैलिड अडॉप्शन, क्योंकि कभी कभी क्या होता है प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर, आप फर्स्ट उसका देखभाल किया फिर उसके बाद उसको वैलिड अडॉप्ट किया, मगर अभी ये अमेंडमेंट में कर दिया कि जिस डेट में आप फॉस्टर केयर कर रहे हो उसका देखभाल कर रहे हो उसी से 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 डेज पैटर्निटी लीव मिलेगा। और एज यूजुअल वैलिड अडॉप्शन डायरेक्टली आप वैलिड अडॉप्ट कर रहे हो तो जिस डेट में वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो 6 मंथ्स के अंदर 15 डेज पैटर्निटी लीव मिलेगा, मगर यहां पर है जिस चाइल्ड को अडॉप्ट कर रहे हो उसका एज लेस देन 1 ईयर होना चाहिए, ठीक है, लेस देन 1 ईयर होना चाहिए, तो ठीक है। तो वही दिया है, देखिए, ऑन एक्सेप्टिंग ए चाइल्ड इन प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर और ऑन वैलिड अडॉप्शन ऑफ चाइल्ड बिलो द एज ऑफ 1 ईयर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेस देन 2 सर्वाइविंग चिल्ड्रन, प्री फॉस्टर केयर, अभी प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर, ओके, जस्ट उसका देखभाल आप कर रहे हो उससे 6 मंथ्स के अंदर 15 डेज आपको पैटर्निटी लीव मिलेगा, और ये डायरेक्टली आप वैलिड अडॉप्ट कर रहे हो कि फॉस्टर केयर के बाद आप वैलिड अडॉप्ट कर रहे हो और वैलिड अडॉप्शन से भी आपको 6 मंथ्स के अंदर लेना है, ठीक है। तो दो केस है, तो आप फर्स्ट देखिए, आप ये आ गया, इसका जस्ट आप देखभाल कर रहे हो फिर फॉलोड बाय वैलिड अडॉप्शन, मगर यहां पर कैसे कैलकुलेट होगा, यहां पर कैसे आप कब पैटर्निटी लीव लोगे, ना वंस जब फॉस्टर केयर आप स्टार्ट कर दिया उसका 6 मंथ्स के अंदर, क्योंकि उसके बाद आप वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर जिस डेट से आप फॉस्टर केयर स्टार्ट किया उसका 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 डेज का पैटर्निटी लीव मिलेगा चाइल्ड अडॉप्शन के लिए, और आप डायरेक्टली वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो, तो उसका 6 मंथ्स, डायरेक्टली वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो तो उसका 6 मंथ्स के अंदर, ठीक है। और यहां पर जो चाइल्ड का एज होना चाहिए लेस देन 1 ईयर होगा, और आप जो चाहे जब फॉस्टर केयर कर रहे हो उसके बाद वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो, मगर बहुत इंटरेस्टिंग है कि कैसे 15 डेज काउंट होगा, कभी कभी क्वेश्चन पूछते हैं, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, आप फॉस्टर केयर किया मीन्स उसके बाद वैलिड अडॉप्शन करोगे, तो जिस डेट में फॉस्टर केयर होगा उसका उसी डेट से 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 डेज लेना है, और डायरेक्टली आप वैलिड अडॉप्शन कर रहे हो तो उसका 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 डेज पैटर्निटी लीव लेना है, अदरवाइज वो लैप्स हो जाएगा, ठीक है। ये दिया है विद इन ए पीरियड ऑफ 6 मंथ्स फ्रॉम द, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रॉम द डेट ऑफ एक्सेप्टिंग द चाइल्ड इन प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर और ऑन वैलिड अडॉप्शन एज द केस में भी। मगर यहां पर एक मजा बात है, सेकेंड चीज क्या है, आप प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर किया मगर इज नॉट फॉलोड बाय वैलिड अडॉप्शन, क्योंकि अभी आप देखभाल कर रहे हो उसके बाद उसको वैलिडली लीगली आप अडॉप्ट करोगे, सपोज आप प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर स्टार्ट कर दिया और आप पैटर्निटी लीव ले लिए, क्योंकि वंस प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर उसका देखभाल किया, जिस डेट में आप प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर किया उसका 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 दिन का पैटर्निटी लीव मिलेगा, तो प्री अडॉप्शन फॉस्टर केयर करके आप पैटर्निटी लीव ले लिए,
मगर उसके बाद आप वैलिड एडॉप्शन नहीं किए, तो आप जो 15 डेज पैटर्निटी लीव लिया है वो क्या होगा ना, जो अदर लीव आपका ड्यू है उससे एडजस्ट होगा, क्योंकि ये मैंडेटरी है। आप उसका फर्स्टर केयर किया मींस उसके बाद आप वैलिड एडॉप्शन करोगे, और यदि फर्स्टर केयर आप किया और उसके बाद आप पैटर्निटी लीव ले लिया 15 दिन का, मगर चाइल्ड को वैलिडली अडॉप्ट नहीं किया, तो आप जो 15 दिन आप पैटर्निटी लीव लिया है वो क्या होगा ना, आपका जो लीव ड्यू है उसी से एडजस्ट होगा, वही दिया है। ठीक है, रूल सबसेक्शन 2 को आएंगे, रूल 43AA सबसेक्शन 2, आपको जो भाई सेम है, जो आपको 15 डेज पैटर्निटी लीव मिलेगा, कैसे आपको लीव सैलरी मिलेगा, तो लीव सैलरी क्या है, बिफोर प्रोसीडिंग ऑन लीव, बिफोर प्रोसीडिंग ऑन लीव जो आपका बेसिक पे था उसके हिसाब से आपको लीव सैलरी मिलेगा। थर्ड वन है ये जो पैटर्निटी लीव है, ये जो फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, इसमें इसको आप किसके साथ कंबाइन कर सकते हो, तो पैटर्निटी लीव मे बी कंबाइंड विथ लीव ऑफ एनी अदर काइंड, वही सेम है लाइक पैटर्निटी लीव। नेक्स्ट वन फोर्थ को हम देखेंगे, सबसेक्शन 4, ये जो पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा फॉर चाइल्ड अडॉप्शन वो लीव अकाउंट से डेबिट नहीं होगा, लीव अकाउंट से डेबिट नहीं होगा। और लास्ट वन है, आप ये जो ऑप्शन है जैसे प्री अडॉप्ट, आप उसको प्री अडॉप्ट किया, जिस डेट में प्री अडॉप्ट कर रहे हो उससे 6 मंथ्स के अंदर आप 15 डेज पैटर्निटी लीव मिलेगा, आप नहीं लिया तो वो लैप्स हो जाएगा, कि आप डायरेक्टली चाइल्ड को वैलिडली अडॉप्ट कर दिया, डायरेक्टली वैलिड अडॉप्ट किया, तो जिस डेट में वैलिड अडॉप्ट किया उसका 6 मंथ्स के अंदर आपको 15 डेज पैटर्निटी लीव लेना है, आप नहीं लोगे तो वो लैप्स कर जाएगा। ओके, तो ये जो पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, जिस चाइल्ड को आप अडॉप्ट किया, लेस देन 1 ईयर चाइल्ड को आप अडॉप्ट किया, तो ये जो पैटर्निटी लीव आपको मिलेगा ये आपको लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी रिफ्यूज नहीं कर सकता। तो आज इतना है, मैं 3 लीव रूल्स बताया, एक 43 मैटर्निटी लीव, 43A पैटर्निटी लीव, और एक बताया 43AA पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन। ये मेरा विनर MCQ 5 है, और इसमें 10 MCQs जो पैटर्न का क्वेश्चन आ रहा है वो भी मैं एक्सप्लेन किया। सो प्लीज विथ पेशेंस यू गो थ्रू द वीडियो, यू कैन गेट कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अबाउट मैटर्निटी लीव, पैटर्निटी लीव एंड पैटर्निटी लीव फॉर चाइल्ड अडॉप्शन। ठीक है, सो प्लीज माई फ्रेंड सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर माई चैनल एंड लाइक माई चैनल। थैंक यू एंड नमस्कार।